And we have some special questions over here. Let us start without wasting time, and with me Amitabh Raj and Shashi Shekhar, Nikhil and Shriyansh, Ayushman, Mayank. After that, Ronit, Gopal, Rachit, Mohit, Ayush Agarwal, and many more students with us. Thank you very much, Mohit Verma, Ayush Agarwal, Harshit Rathaur, and more students with us. So without wasting time, let us start. And without wasting time, must heat alike. Yes, must heat alike. That's why I get energy from that lights. And we have varieties of problems today, and those all problems will be solved one by one. And for your information, for your kind information, you know, yesterday probability was introduced and most of the students have joined. And if you want to see the introduction video already available there, you may go to the channel and you may see directly. Day 1 probability only was introduction, and you know, for class 9 and 10 have the same type of introduction, and 16 on chat, but 5 likes. How, my dear? Do fast. Yes, फटाफट कर दो. और हम स्टार्ट करते हैं हमारा एक्सरसाइज 15.1 का आगे का क्वेश्चंस. और उसमें आपका 6 तक कल बने हुए थे, अभी तक 8 ही लाइक आए बच्चे. तो 6 तक कल हम लोगों ने बनाया था, सॉल्व किया था, और उसके आगे हम क्वेश्चंस को देखते हैं कि किस तरह से बनेंगे. ओनली 9 लाइक्स, कैसे चलेगा बच्चे? यस, सो लेट अस स्टार्ट आवर एक्सरसाइज 15.1, क्वेश्चन नंबर 6 ऑनवर्ड्स एंड 6 स्टडी आई हैव डन दैट. सो सी क्वेश्चन नंबर 7 नंबर एंड टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस इन दिस एक्सरसाइज देयर आर 25. लेट अस सी वन बाय वन एवरी काइंड ऑफ क्वेश्चन. सी नंबर 7, इट इज गिवन दैट इन अ ग्रुप ऑफ 3 स्टूडेंट्स प्रोबेबिलिटी ऑफ 2 स्टूडेंट्स नॉट हैविंग द सेम बर्थडे इज दिस. Probability of that two students have the same birthday. The directly not birthday probability is given. So probability of birthday will be 1 minus the given value. You will get the required answer. And see, question number 8 is also simple. See question number 9 number of 15.1. Box contains 5 red marbles. Simply you may write red marbles 5. After that, 8 white marbles means white, number is 8. And after that, green marbles 4. Green it is 4. Okay, 5, 8 and 4. One marble taken from the box, that probability will be red, white and not green. See how first number, what probability of asking the probability of getting red, this will be what, red by total, then total will be number of separate space that allowed comes 8 4 2 8 2 8 5 7. Okay, then probability of red
read by total means 5 by 17 it will be. After that, second number, we have to apply probability of white. White का probability क्या है? देख लो, probability of white, white by total, white is 8, this will be 8 by 17, and the next is not green, means third number, probability of not green. Not green means except green or green नहीं, तो green कितने है? 4, इसको छोड़ देंगे. Only this not green means red plus white, 8 plus 5, this is 13 by 17. Very simple questions are there. Okay, next question C. And also 10, 11, these all are simple questions. And let us see question number after that 11. See number 11. What this is saying that number 11, the Gopi buys a fish from shop for his aquarium. Shopkeeper takes out one fish at random from the tank containing 5 male fish and 8 female fish. And what is probability that fish taken out is male fish? Directly it will be male by total. Okay. Male by total, simply its answer will be 5 by 5 plus 8, 13. These questions are of one line questions. Now see question number 12. 12 number, 12 is saying that one given is spinning, okay? And numbers are noted from 1 to 8. Means what? We have sample space equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8. Total, the number of sample space it will be 8. And question is, 8 आने का क्या probability है? Means, ये spinning, spine होने के बाद, इसमें जो 8 number दिए हुए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and 8, स्पाइन होने के बाद यहाँ पे एरो है और इस एरो के पास कौन जाकर रुकेगा? जब भी होगा इन सब में से कोई एक ही नंबर रुकेगा, सारे कोई इकट्ठे रुकेंगे नहीं. तो इसमें देखो ये आने का क्या है प्रोबेबिलिटी, देख लीजिए ये आने का हमारा प्रोबेबिलिटी जो होगा तो एक एक ही ना है. कैसे इसको पूरा पूरा कैसे बनाओगे देख लो. फर्स्ट नंबर, ये तो कुछ शब्द हो गया जनरल. फर्स्ट नंबर हमारे पास इवेंट ऐसे लिखेंगे, इवेंट ई क्या है? 8 है. ओके, नंबर ऑफ इवेंट क्या होगा? 1 ही ना होगा, एक ही होना है. तो क्या हो जाएगा? प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग 8 ऐसे लिखेंगे, गेटिंग 8 क्या होगा? तो यह आएगा 1/8, समझ गए? सेकेंड है एनोड नंबर, उसको इस तरह से लिखा जाएगा डायरेक्टली. अगर इस तरह से आंसर भर देते हो तो मान लो दो नंबर से तो कम का ये क्वेश्चन आएगा नहीं. इस दो नंबर में खाली आंसर लिखने के लिए आपको हाफ मार्क्स ही दिया जाएगा. सो ये नहीं क्लेम कर सकते हो कि हमारा आंसर क्या है, सही है, समझ रहे हो? सेकेंड में उसी तरह इसलिए पूरा पूरा लिखना है. जब भी लिखो उसका जो फॉर्मेट है, पैटर्न है, कोई लिखो. जैसे इसको लिख दिया एस और एन एस, उसके बाद इवेंट को ई से डिनोट करते हैं, नंबर ऑफ इवेंट लिख दिया, फिर प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट लिख दिया. चाहो तो फॉर्मूला भी फिट कर सकते हो लेकिन उसका कोई जरूरत नहीं है. ओके, सेकेंड एंड ऑड नंबर इवेंट, इवेंट ई क्या है? इक्वल टू एन ऑड नंबर. ओके, तो वन फ्रॉम 1 टू 8 क्या हो जाएगा? इवेंट से हो जाएंगे, चाहे आप ऐसे इवेंट कितना हटा भी सकते हो. ई का
वन थ्री फाइव सेवन इतना ही था एंड आफ्टर दैट वी हैव बट ए नंबर ग्रेटर देन टू तो नंबर ग्रेटर देन टू मीन्स टू को स्कोर कर तो क्या आएगा थ्री से एट तक आएगा सब कुछ इसी तरह से लिखना और आंसर करोगे कैसे कितना आएगा छह तो आएगा तो इसका आएगा सिक्स बाई एट मीन्स थ्री बाई फोर ओके एंड फोर्थ नंबर है ए नंबर लेस देन नाइन ऑल द नंबर्स गिवन हियर आर लेस देन नाइन सो डायरेक्टली स्क्वायरिटी विल बी वन सिंस इट इज योर इवन तो क्वेश्चन फोर्थ आंसर विल बी वन ठीक आंसर मैच कर लो आंसर मैच कर लीजिए 15 का क्वेश्चन नंबर 2 और 2 का फर्स्ट आंसर 1 बाई 8 फिर से 1 बाई 2 और 3 बाई 4 और 1 हमारा आंसर बिल्कुल सही है जस्ट अ सेकंड एंड सी दिस हैज कंप्लीटेड एंड आफ्टर दैट वी सी सी क्वेश्चन नंबर 13 क्वेश्चन इज बेस्ड ऑन डाई डाई मींस पासा ओके एंड वी आर कंटिन्यूइंग विथ आवर चैप्टर एंड विथ मी मेनी स्टूडेंट्स एंड ऑल आर अटेंडिंग हियर एंड सर चैनल पे वन के सब्सक्राइब कंप्लीट हो गया तो माइक क्यों नहीं ले लेते हैं पैसे का बड़ा दिक्कत है बेटा इसीलिए नहीं लेते हैं माइक एक गिफ्ट कर दो आयुष आयुष अग्रवाल एक माइक हमारे लिए आप गिफ्ट कर दीजिए टीचर्स डे में आप गिफ्ट नहीं दीजिएगा ठीक है एक गिफ्ट कर दो फटाफट ऑर्डर कर दो आज ही किसी ऑनलाइन या कहीं से और आप मेरा बहुत चिंता करते हैं थैंक यू फॉर दिस लेकिन माइक मंगवा दो आप जरूर मंगवा दो आयुष अग्रवाल मेरे बच्चे और जो है ये आयुष ओके लिख रहे हैं होप करते हैं बहुत जल्दी भिजवा दोगे तुम और एड्रेस जीडी मदर का डलवा देना समझ गए जीडी मदर और मेरा नाम डलवा देना डायरेक्ट मेरे हाथ में आएगा तो तुम्हारे ही माइक से पढ़ेंगे याद रहेगा हमेशा कि उसने माइक मुझे गिफ्ट किया है ओके पीटी थ्री लास्ट सिलेबस क्या है पीटी थ्री लास्ट सिलेबस आज आपको मिल जाएगा व्हाट्सएप ग्रुप में समझ गए जब आपका क्लास ओवर हो जाएगा अभी नहीं सारे क्लासेस 12 बजे के बाद हम आपको बता देंगे कि सिलेबस क्या है ऐसे जान लो सीधा सीधा सीरियल नंबर चैप्टर हम लिए हैं और इस बार चूंकि 4-5 चैप्टर लिए हैं और कम कम क्वेश्चन हो सबसे और क्वेश्चन इस बार हमने जानबूझकर ओके सर हम खुद लाकर दे देते हैं कोई बात नहीं बेटा और जान लो कि 4-5 लिया जिसमें रियल नंबर है पॉलिनोमियल है लीनियर इक्वेशन है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और थोड़ा सा ट्रिगो समझ गए सबसे मिलाकर थोड़ा थोड़ा क्वेश्चन लेकिन इस बार जानबूझकर आपको हमने हार्ड क्वेश्चन दिया है इसलिए क्योंकि इजी तो तुम लोग बड़े आराम से बना लेते हो थोड़ा टेढ़ा मेरा रहेगा तो आगे के लिए बहुत अच्छा रहेगा और बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा आपको इसलिए उसके लिए घबराना नहीं अच्छे से आप ऑनेस्टली एग्ज़ाम देना और सारे MCQ ही है जैसे PT2 हुआ था 30 क्वेश्चंस उसी तरह से 30 क्वेश्चंस ही रहेंगे समझ गए नंबर जो भी आए मार्क्स मार्क्स के लिए कभी भी चिंता मत करना ओके और ये हमारे ओके चलो आगे बढ़ते हैं और हम लोग अपने एक्सरसाइज को प्रोसीड करते हैं और ये क्वेश्चन जो डाई पर बेस्ड है उस क्वेश्चन देते हैं और हमारे पास अपना क्वेश्चन नंबर 13 है डाई का
का क्वेश्चन है, देख लो 30 नंबर क्या है, 13 में डाइस रिलेटेड क्वेश्चन, और आपको मालूम है कि डाइस में सिक्स नंबर्स होते हैं 1 to 6, नंबर 13 देख लो डाइस थ्रोन वंस, ओके फाइंड द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग प्राइम नंबर, ओके सी लिखेंगे व्हेन आवर डाइस, व्हेन आवर डाई इज थ्रोन, ठीक थ्रोन देन इज इक्वल टू 1, 2, 3, 4, 5 and 6, ms will be number of sample space 6 होगा, क्लियर है। और देखिए तो ये 6 हो गए और हमें इसमें फाइंड कर रहे हैं फर्स्ट में प्राइम नंबर, फर्स्ट नंबर इवेंट क्या है, इवेंट है हमारा प्राइम नंबर, प्राइम नंबर ओके पूरा पूरा लिखो कोई दिक्कत नहीं, प्राइम नंबर और प्राइम नंबर इसमें कौन कौन है आपको मालूम है 2, 3 and 5, यही ना जिसके दो फैक्टर होते हैं नंबर डिविजिबल बाय 1 and itself इज कॉल्ड प्राइम नंबर। तो ये हमारा क्या हो गया प्राइम नंबर 2, 3 और 5 है, ये आएगा 2, 3 and 5, ठीक इवेंट, और नंबर ऑफ इवेंट क्या हो गया हमारा इवेंट E3, नंबर ऑफ इवेंट 3 आया 1, 2, 3, और इसमें लिखेंगे प्रोबेबिलिटी क्या गेटिंग, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग प्राइम नंबर, ओके ऐसे शॉर्ट में लिख लो कोई दिक्कत नहीं, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग प्राइम नंबर ठीक कितना, ये आया हमारा 3/6, 1/2, देखो कितना सिंपल क्वेश्चन होता है ये, बहुत ही प्रोबेबिलिटी से तो आसान कुछ है ही नहीं, फटाफट तुम आंसर कर लेते हो, लेकिन प्रोबेबिलिटी में मैं आपको हाई ऑर्डर का भी कुछ क्वेश्चन बताऊंगा, पहले आप एनसीईआरटी आरएस अग्रवाल सबको कंप्लीट कर लोगे, उसके बाद कुछ हाई ऑर्डर क्वेश्चंस, और हमारे पास अगला है इसका नंबर लाइन बिटवीन 2 and 6, देखो 2 and 6 के बीच तो कौन होगा 3, 4 और 5 होगा, ओके उसी तरह से लिखोगे सेकेंड में क्या नंबर्स, नंबर्स लाइन बिटवीन क्या 2 and 6, 2 and 6 यही ना हमारा इवेंट है, ये हमारा इवेंट क्या है नंबर्स लाइन बिटवीन 2 and 6 क्या क्या हो गया इक्वल्स कौन कौन 2 और 6 पर 3, 4, 5 होगा, देख लीजिए तो यहाँ पर नंबर ऑफ इवेंट हमारे पास 3 आ गए, तो प्रोबेबिलिटी क्या गेटिंग नंबर्स बिटवीन 2 and 6 पूरा लिखना है यहाँ पे 2 और 6 के बीच का नंबर्स क्या है 3/6, 1/2 आएगा, समझ गए। और थर्ड में है एंड ऑड नंबर, थर्ड में ऑड नंबर तो सीधा सीधा 1, 3 and 5, और इसका आंसर सीधा क्या आ जाएगा थर्ड वाले का 3/6, इसका भी आएगा 1/2, देखो प्राइम नंबर भी 1/2, नंबर लाइन बिटवीन 2 and 6 1/2 एंड ऑड नंबर्स आल्सो 1/2, सारे आंसर्स 1/2 है, मैच कर लो क्वेश्चन नंबर हमारा 13, 3 1/2 1/2 देख रहे हो बहुत ही सिंपल, इसमें बहुत हमारे पास नंबर्स डाइस जैसे कोई भी
जरूरी चीज है, क्या होना चाहिए हमें जानकारी, वो हमने कल इंट्रोडक्शन में आप बता दिया था, आप उसको देख लेना। जहां भी आपको चैप्टर में डाउट हो आप उसे जरूर देख लीजिएगा। ओके, अब आगे देखो, अगला क्वेश्चन हमारा देखते हैं, ये है यस 14 नंबर कार्ड वाला क्वेश्चन है, प्लेइंग कार्ड, बहुत ही इंटरेस्टिंग। और देख लो नंबर 14, इसमें है वन कार्ड ड्रॉ एट रैंडम फ्रॉम वेल सफल्ड डेक ऑफ कार्ड्स 52 कार्ड्स, यानी टोटल गिवन नंबर ऑफ टोटल आउटकम्स दैट इज एम एस ऑलवेज 52 इन केस ऑफ प्लेइंग कार्ड्स, एंड सी वी हैव टू फाइंड प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग ए किंग ऑफ रेड कलर। सी फर्स्ट इज व्हाट इवेंट, इवेंट ऐसे ही लिखेंगे, इवेंट क्या है लिखेंगे, ए किंग ऑफ रेड कलर, किंग ऑफ रेड कलर। ओके, तो ये क्या हो जाएगा, देखो इसमें इवेंट ई, आप फोटो बनाकर तो नहीं दिखला सकते हो, पहले कैलकुलेशन कर लो टोटल कितने होते हैं, टोटल 52 जिसमें 26 रेड और 26 ब्लैक, और दोनों ही कलर्स में दो दो सूट होते हैं, और हर सूट में एक किंग एक क्वीन एक जैक, तो किंग ऑफ रेड कलर मींस देयर आर टू सूट्स ऑफ रेड कलर। ओके, टू सूट्स एंड टू किंग्स, देयरफॉर डायरेक्टली वी विल राइट नंबर ऑफ इवेंट हाउ मच, टू ओनली। ओके, दो का और प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग दिस वन किंग ऑफ रेड कलर, दिस विल बी 2/52, 1/26 इसका आंसर आएगा। ओके, सेकेंड नंबर सी, नंबर 2 इज अ फेस कार्ड। ओके, फेस कार्ड, नेक्स्ट इवेंट इज फेस कार्ड। देखो फेस कार्ड कितना आपको कल ही बताया था कि टोटल नंबर ऑफ फेस कार्ड्स आर 12, तो फेस कार्ड हमारा इवेंट हमारा फेस कार्ड है। तो फेस कार्ड जब इवेंट है तो नंबर ऑफ इवेंट क्या होगा, यू नो टोटल नंबर ऑफ फेस कार्ड्स आर 12। ओके, देयरफॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग फेस कार्ड यू डोंट राइट इन एब्रेविएटेड फॉर्म, माइंड इट, सो टोटल विल बी प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग फेस कार्ड दिस विल बी 12/52। ओके, कैंसिल इट, 3/4 जा एंड 13/4 जा, मींस 3/13 विल बी इट्स आंसर। एंड सी थर्ड नंबर, ओके फेस कार्ड का देख लो 3/13 आएगा, 3/4 जा 13/4 जा। एंड नेक्स्ट वी हैव टू फाइंड रेड फेस कार्ड, फर्स्ट वाज ए किंग ऑफ रेड कलर, टू किंग्स, एंड थर्ड इज रेड फेस कार्ड, तो टोटल फेस कार्ड्स आर 12, आउट ऑफ 6 are black and 6 are red, we have to reply for red face card, next event is what red face card, देखो face card red, number of event will be what, number of event it will be how much, 6, and probability of getting event of रेड फेस कार्ड इट विल बी व्हाट, पूरा लिखा, इट विल बी 6/1/2। ओके, एंड
And once again, we have some water. We require, must you get hydrated, everyone? गर्मी है, पानी पीते रहना चाहिए. ओके, और देख लो, वी हैव टू सी डिफरेंट क्वेश्चंस एंड वंस अगेन नेक्स्ट इज रेड फेस कार. यस, सो इट विल बी 1/2. क्वेश्चन नंबर 3 एंड सी आफ्टर दैट 4. इट इज द जैक ऑफ हार्ट. What is heart, you know? Heart is a suit. There are 4 suits. This should be always memorized by you. Okay? So 4 suits. Heart, diaphragm, and spade and club. 4 suits and we have to reply jack of heart. The heart is a suit. And in every suit, we have only one jack, one king, one queen. Okay, see, then fourth will be event. What event kya hoga hamara? Fourth number, event hai jack of heart. Likhenge jack of heart. एंड देखो तो नंबर ऑफ इवेंट क्या हो जाएगा. नंबर ऑफ इवेंट हॉट एक सूट है और उस सूट हर सूट में एक ही जैक. नंबर ऑफ इवेंट 1 होगा तो प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग जैक क्या होगा. जैक का प्रोबेबिलिटी 1/52. टोटल में 52 ही रहेंगे. और एज स्पेड देखो फोर्थ नंबर फिफ्थ नंबर इज स्पेड. डायरेक्टली प्रोबेबिलिटी ऑफ स्पेड ए स्पेड. सी स्पेड इज ऑल्सो अ सूट एंड टोटल नंबर इज 13. तो 13/52 1/4. एंड सिक्स्थ नंबर ए क्वीन ऑफ डायमंड. अगेन सिक्स नंबर प्रोबेबिलिटी ऑफ क्वीन ऑफ डायमंड. डायमंड में क्वीन देखो तो डायमंड क्या है, एक सूट है और हर सूट में एक ही क्वीन, एक ही किंग, एक ही जैक. डायरेक्टली 1/52. देख लो आंसर हमारे क्या क्या हो गए. पहला का 1/26. सेकेंड का आंसर 3/13 आया. थर्ड आंसर 1/2. फोर्थ आंसर 1/52. फिफ्थ आंसर 1/4. एंड सिक्स्थ आंसर 1/52. सारा एक जगह इकट्ठा कर लेना चाहिए, कलेक्ट कर लेना चाहिए और आंसर मैच करते हैं. देख लीजिए अभी क्वेश्चन नंबर इज 14 और 14 का आंसर 1/26, 3/13. ओके, एंड इट इज 14 नंबर थर्ड 1/2. हाउ इट इज थर्ड इवेंट रेड फेस कार्ड. ओ सॉरी इट इज 12. हाउ सॉरी 52 इट इज. ओके 52 होगा ना. 12 हमने वन टू बेल बोला इसके लिखा. देख लो तो ये आ जाएगा कितना. ओके कैंसिल कर दो और ये आएगा 2 से कैंसिल कर दो तो ये आ जाएगा 3/ ओके 3/26 होगा. हमने ये गलत लिखा नीचे में इसलिए उसका आंसर गलत आया. ठीक 3/26 या 52 होगा. टोटल हमेशा 52. एंड आफ्टर दैट वी हैव 1/52, 1/4 एंड 1/52. ऑल आंसर्स आर करेक्ट. इस पर ध्यान दे रहा है
मिस्टेक कभी एक छोटा सा होगा तो सारा का सारा गलत हो जाएगा। खैर देखो ये सब होते रहते हैं और आगे हम लोग कुछ शब्द देखते हैं। द टेन जैक क्वीन किंग एंड एस ऑफ डायमंड 15 नंबर नीड टू सी, देखना पड़ेगा 15 को भी। हर टाइप का क्वेश्चन प्रकृति में आते रहते हैं और पूछे जाते हैं, इसलिए सभी क्वेश्चन को बनाना चाहिए और डेटा को सही सही फिट करना, नहीं तो मेरे जैसा तुम भी गलत कर बैठोगे। 15 नंबर देखो, फाइव कार्ड्स, पांच कार्ड है। द टेन जैक क्वीन किंग एंड एस ऑफ डायमंड आर वेल सपोर्ट विथ देयर फेस डाउनवर्ड्स। ओके, वन कार्ड इज देन पिक अप एट रैंडम। ओके सी, हमारे पास फाइव कार्ड्स है। व्हाट इज प्रोबेबिलिटी दैट कार्ड इज द क्वीन? अगर फाइव कार्ड्स है तो इसमें नंबर ऑफ सैंपल स्पेस फाइव ही होंगे, टोटल कार्ड नहीं है इसमें, जैसे ऊपर वाले क्वेश्चंस में दिया हुआ था 52 कार्ड्स। हमेशा देख मींस सफल देख तो 52 होगा और 50 में नंबर ऑफ सैंपल स्पेस देख लो, इस आपके पास कौन कौन है, टोटल आउटकम्स है 10 जैक क्वीन किंग एंड एस, 10 है, टी जैक है, क्वीन क्वीन किंग एंड एस, एस मींस एक का पांच कार्ड। ओके, 10 जैक क्वीन किंग एंड एस और ये सारे किसके हैं, ऑफ डायमंड्स है, ऑफ डायमंड्स। ओके सी, डायमंड क्या है, हमारा एक सूट है ठीक। अब देखो कह रहा है कि इसी कार्ड को सिर्फ, टोटल को नहीं, डाउनवर्ड्स ठीक। वन कार्ड इज देन पिक अप एट रैंडम, उसी में से इन्हीं पांच में से क्या एक लिया जाएगा, नंबर ऑफ सैंपल स्पेस फाइव ही रहेगा। ओके एंड वी हैव टू रिप्लाई फॉर प्रोबेबिलिटी ऑफ कार्ड इज ऑफ क्वीन, देख लो ये ना है तो क्वीन क्या होगा, फर्स्ट नंबर प्रोबेबिलिटी ऑफ कार्ड इज क्वीन, इट विल बी, आप पूरा लिखना गेटिंग क्वीन, इट विल बी, क्वीन हमारे पास एक ही है ना, 1/5 आएगा। उसके बाद देखो नेक्स्ट है, क्वीन इज ड्रॉन एंड पुट असाइन, इस क्वीन को यहां से निकालने के बाद इसको अलग रख दिया गया, हटा दिया गया, यहां से रिमूव कर दिया गया। देन वी हैव ओनली फोर कार्ड्स। ओके एंड करा पुट असाइन, व्हाट इज प्रोबेबिलिटी दैट सेकंड कार्ड पिक अप इज एंड इज ए क्वीन ठीक। तो जब क्वीन को हटा दिया गया तो देख लीजिए प्रोबेबिलिटी ऑफ एस क्या हो जाएगा, अब हमारे पास चार ही बचे ना, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स और एस हमारे पास क्या है, एक ही है, तो यह 1/4 आएगा, समझ गए, क्योंकि इसको हटा दिया गया, देन वी हैव ओनली फोर एंड इट विल बी 1/4 प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग एस। एंड सेकेंड इज ऑफ पिन, तो पिन को तो हमने यहां से हटा दिया, पिन है ही नहीं, इम्पॉसिबल इवेंट है, देन क्या होगा, थर्ड का आंसर नाउ प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग पिन दिस विल बी व्हाट, 0/4 दैट इज 0, ऐसा मैच कर लो 15 नंबर का आंसर, और हमारा 15 नंबर का आंसर 1/5, 1/4 और 0 करेक्ट है। ये एज द 52 लिख दे, क्या डायमंड दिया है तो डायमंड सूट है,
13 लिख दे, ऐसा नहीं। क्वेश्चन में इंस्ट्रक्शन हमारा साफ साफ दिया हुआ है। ओके, नेक्स्ट यू सी क्वेश्चन नंबर 16 आल्सो, वेरी गुड क्वेश्चन। 12 डिफेक्टिव पेंस आर एक्सीडेंटली मिक्स्ड विद 132 गुड वंस। ओके, सी नंबर 16 वी हैव, एंड देखते हैं हाउ मच टाइम इज लेफ्ट विथ अस, कितना टाइम हो गया। या अभी हमारा टाइम 8:03 पास्ट। सो आई विश टू स्टॉप द सेशन नाउ सिंस आई हैव टू ज्वाइन द नेक्स्ट क्लास ऑल्सो। सो टूडे सेशन इंस एंड 16 नंबर वी विल सी इन द नेक्स्ट सेशन। ओके, आफ्टर फ्यू मिनट्स एंड स्टे ट्यून्ड, हैव अ ग्रेट डे। जस्ट आफ्टर सम टाइम वी हैव आवर नेक्स्ट सेशन एंड ऑल्सो बर्थडे मैसेजेज आर कमिंग। निखिल राज, हैप्पी बर्थडे, हाउ डिड यू, यस। वन क्वेश्चन फ्रॉम अमिताभ राज, चैप्टर ऑफ सर्किल सेक्टर एंड सेगमेंट वाई वी यूज द इंड ऑफ डिनोटिंग नेमिंग द सेक्टर और सेगमेंट एज द OACBO बट नॉट इन द फिगर सच एज ट्रायंगल एंड स्क्वायर, यस। इसलिए अमिताभ राज, दिस इज वाई सीन्स वेन वी यू विल डिनोट सेक्टर एंड सेगमेंट लाइक ट्रायंगल एंड स्क्वायर, देन इट विल बी नॉट दैट इज रिप्रेजेंटेड इन मीन्स प्लेन फिगर्स लाइक गिवेन साइड्स स्ट्रेट लाइन्स एंड हियर वी हैव कर्व लाइन्स टू शो फुल वी यूज दोज लेटर्स एंड डू लाइक दैट। अगर हम मान लो स्क्वायर और ट्रायंगल की तरह करेंगे तो क्या होगा, वो पूरा का पूरा शेप फिगर आउट नहीं होगा। नेक्स्ट क्लास में इस पर हम चर्चा कर देंगे डिटेल्स। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू ऑल।